वाह दोस्तों, ये क्या है? ये तो हमारा गमला है। और ओह हो नो, ये क्या है? ये तो गुड़िया है, लेकिन इसका वाकई का सिर किधर है? ओहो ये रहा। वाह दोस्तों, चलिए इसको हम इसमें जोड़ेंगे दोस्तों। आइए इसको साइड करते हैं। इधर आओ हमारी गुड़िया रानी। रोना मत, जोड़ रहे हैं आपको हम, यहाँ पे जोड़ देंगे। चलो इधर बैठ जाओ, अब इसको हम जोड़ देंगे। जुड़ जाओ, यहाँ से जुड़ जाओ। और ये हमने इसको जोड़ दिया है, जुड़ गई हमारी गुड़िया। चलिए रो मत, हमारी गुड़िया कुछ खिलौने मांग रही है, इसको भी खिलौने हम देंगे। चलिए दोस्तों, हम ढूंढते हैं कुछ खिलौने। चलिए आइए देखते हैं कहाँ मिलते हैं हमको खिलौने। ओहो ये कितने सारे टूल्स हैं। चलो एक एक करके देंगे हमारी गुड़िया को। ये क्या है? वाह दोस्तों, ये तो एक हेलीकॉप्टर एरोप्लेन है। चलिए दोस्तों, इसको हम देते हैं गुड़िया को। चलिए यहाँ हम इसको देते हैं गुड़िया। गुड़िया रानी खुश हो गई है थोड़ी बहुत। चलिए और देखते हैं हमारे पास कितने हैं तो बहुत सारे, लेकिन हम कुछ और भी देखते हैं। ओहो ये क्या है? आइए इसको खोल कर देखते हैं। ओहो ये तो एक गेंडा है। चलिए दोस्तों, इसको हम अपनी गुड़िया को देंगे। चलिए यहाँ रखते हैं इसको, हमारी गुड़िया खुश हो जाएगी इससे। चलिए दोस्तों और देखते हैं। वो ये क्या है? वाह, ये तो एक चीता है। चलिए दोस्तों, इसको हम वहाँ रखते हैं गुड़िया के पास। चलो टिक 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 टिक, यहाँ आ जाओ, यहाँ खड़े हो जाओ। ओहो वाह, चलिए दोस्तों कितने अच्छे लग रहे हैं। और देखते हैं कुछ टॉयस मिलने की संभावना है कि नहीं है। ओह ये क्या है? ये तो एक लोयन है। चलिए दोस्तों, इसको भी हम गुड़िया के पास रखेंगे। चलो हमारी गुड़िया खुश हो जाएगी इससे। देखो हमारी गुड़िया कितनी खुश लग रही है, हिला भी रही है। ओ तुम खुश हो ना गुड़िया? ओ वाह दोस्तों, कितनी अच्छी लग रही है हमारी गुड़िया। चलिए दोस्तों और कुछ देखते हैं, और कुछ टॉयज मिल जाए हमें। ओहो बहुत सारे टॉयज हो गए हमारे पास। ओहो ये क्या है? ये तो लग रहा है, क्या है ये? इसको खोल के देखते। ओहो वाह, ये तो एक हाथी है दोस्तों, कितना अच्छा लग रहा है। चलिए इसको हम यहाँ खड़ा करेंगे, हमारी गुड़िया और भी खुश हो जाएगी। ओहो वाह, चलिए दोस्तों और देखते हैं और क्या मिलता है हमें। लेकिन हमारे बहुत सारे टूल्स हमारे पास आ चुके हैं। ओहो ये क्या है दोस्तों? ये तो क्या है? इसको देखते हैं। ओहो ये तो हल्क है। चलो हम अपनी गुड़िया के पास रखेंगे, इसको अपनी गुड़िया के पास बिठाएंगे क्योंकि ये बहुत ताकतवर है दोस्तों। चलिए दोस्तों कितने अच्छे लग रहे हैं हमारे टॉय। ओह नो, ये क्या है? ये तो एक कैप्टन अमेरिका है। चलिए इसको भी हम अपनी गुड़िया के पास लाएंगे। कितनी अच्छी लग रही है हमारी गुड़िया। वाह दोस्तों, कितने सारे टॉयज हो चुके हैं हमारे पास। चलिए दोस्तों और भी कुछ देखते हैं दोस्तों। आइए और क्या मिलेगा हमको। ओहो वाह, कितने अच्छे लग रहे हैं सारे टॉयज हमारे। ओहो ओ नो, ये क्या है? ये तो एक रेड कलर की मिनी कार है दोस्तों। चलिए इसको हम वहाँ पर सजाएंगे, इधर पे। ओहो वाह दोस्तों, ओह ये क्या है? खोद के देखते हैं क्या निकलता है। ओह नो वाह, ये तो एक बब्बर शेर है। चलिए इसको हम एनिमल के पास रखेंगे। चलिए दोस्तों यहाँ हमने इसको रख दिया, यहाँ पर रख देंगे इसको हम। और कुछ देखते हैं टॉस क्या मिलते हैं हमको। ओह हो वाह, ये क्या है? ये तो एक भालू है। वाह दोस्तों, ओह नो, चलिए इसको भी हम यहाँ लगा के रखेंगे। चलो यहाँ पे आ जाओ। ओहो वाह दोस्तों, कितने सारे एनिमल। ओह नो, ये वाह क्या है ये तो एक रेंडियर है। चलो इसको हम लेके चलते हैं, यहाँ पे सजा देंगे। ओह वाह दोस्तों, कितने अच्छे लग रहे हैं। और ये एक पेड़ भी हमारे पास, इसको भी हम सजाएंगे इसके पास। ओह वाह दोस्तों, कितने सारे टूल्स उसके हमारे पास। और क्या मिलेगा, गेस्ट करिए दोस्तों, अब क्या मिल सकता है। ओह नो वाह, ये तो एक ऊँट है। चलिए इसको भी हम, गिरो मत, यहाँ पे खड़े हो जाओ। ओहो चलो ये खड़ा हो गया है। वाह दोस्तों, चलिए दोस्तों अब देखते हैं कि हमारी गुड़िया खुश है ना। ओह वाह, हमारे पास कितने टॉयज हो गए हैं दोस्तों। ओह वाह, चलिए दोस्तों और भी कुछ देखते हैं अब क्या मिलता है। ओह नो वाह, ये तो एक फरारी है। इसको हम अपने कार गुड़िया के पास ले जाएंगे। ये लो गुड़िया, इसको ले लो, इसको रख लो, यहाँ पे खड़े हो जाओ। हमारी गुड़िया खुश हो चुकी है अब। वाह दोस्तों देखिए, हमारे पास बहुत सारे टॉयज हो गए और एनिमल का पूरा जंगल सा बन गया है। मिनी जंगल बोलते हैं इसको दोस्तों। चलिए दोस्तों अब देखते हैं क्या मिल सकता है हमें आगे। ओह नो, ये क्या है? वाह, ये तो एक ग्रीन कलर की फरारी है। चलिए इसको चला के निकलते हैं दुनिया के पास। ओह वाह, कितने अच्छे लग रहे हैं ये। चलो हम इसको यहाँ खड़ा कर देंगे दोस्तों।
और देखते हैं कितने सारे टॉयज हमारी गुड़िया को दे दिए हैं। अब गुड़िया रानी बहुत खुश है। वाह दोस्तों, कितने अच्छे लग रहे हैं। ओहो, क्या बात है दोस्तों, क्या क्या कलर है इसका। ओह वाह, ये क्या है, ये तो एक बेबी डॉग है। ओहो, कितना अच्छा लग रहा है। इसको तो हम अपनी गुड़िया के पास रखेंगे। ओ, ये लो गुड़िया, तुम्हारा डॉगी है ये प्यारा सा पपी। वाह दोस्तों, अब हमारे पास कितने सारे टॉयज हो गए हैं। ग्रीन कलर की फरारी है, गुड़िया भी है, गुड़िया और कैप्टन अमेरिका मार्वल का हल्क भी है, और एनिमल का मिनी जंगल भी बन गया दोस्तों। वाह दोस्तों, और हमारा प्यारा सा डॉग गुड़िया और साथ हो सकता है हमारे पास। चलिए दोस्तों, एक बार लाइक तो कर दीजिए एंड शेयर करें वीडियो को।